अस्सलाम वालेकुम काले चने और चावल दोनों को मिला के एक मज़ेदार से स्नैक्स तैयार करेंगे जो कि खाने वाला खाएगा तो पहचान ही नहीं सकेगा कि ये किस से चीज़ से आपने तैयार की ये पूरी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाएंगे क्योंकि ये बहुत मज़े की और सिंपल एक रेसिपी है तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो ये एक कप से कम काले चने हैं जिसे मैंने ओवरनाइट भिगो के रखा था और चावल भी मैंने इससे कम टाइम में भिगोए आप अगर आप दो चावल और चने इकट्ठे ओवरनाइट के लिए भिगो देंगे ना तो ज्यादा अच्छा इसमें फुला फूलेगा ये या, यानी कि फ्लप होगा तो आधे कप से कम चने काले चने बिस्मिल्लाह रहमान रखना चने भी चने जरा मोटे मोटे है ना तो उसका साइज जरा कप में लग रहा है कि भरा हुआ है ज्यादा नहीं लेकिन बराबर के है चने और चावल अब मैंने इसे पीसना है इतना पीसना है कि बहुत ज्यादा ब्रिक पिस भी जाए और पानी इतना कि जिसमें ये पिस जाए ज्यादा पानी नहीं डालना साथ साथ पानी डालती जाऊंगी थोड़ा करके और पीस के फिर मैं आपको दिखाती हूँ चावल और चने दोनों मिक्स करके पानी इतना डाले है कि जिसमें ये बस पिस जाए एक्स्ट्रा पानी ऊपर से नजर आना चाहिए फिर फ्राई करने में ना मुश्किल होगी तो एक छोटी गाजर ली जिसे मैंने क्रश कर लिया एक छोटी शिमला मिर्च इसे मैंने चॉप किया बारीक बारीक कद्दूकश करना चाहें तो कर सकते हैं लेकिन वह जरा मुश्किल होता है कद्दूकश करना यह है चाइना सोल्ट हाफ टी स्पून हाफ टी स्पून चिकन पाउडर ऑप्शन है डालेंगे जायका अच्छा आएगा नमक हाफ टी से कम है या हंसबे जरूरत काली मिर्च लेवल करके कुटी फ्रेश मैंने कूट के डाली इससे ये होगा कि इसका फ्लेवर इसकी खुशबू काली मिर्च की बहुत ही मजे की लगेगी जब आप फ्रेश डालेंगे के या पीस के एक टी स्पून करके सोया सॉस एक टेबल स्पून इसे करेंगे मिक्स आप जब रमजान आए ना तो उसमें भी आप बना सकते हैं उसमें भी बहुत मजे के लगेंगे चावल कोई भी ले लें जो बारीक वाले चावल होते हैं वो तो उन्हें बस भी होना है अपने बेकिंग पाउडर वन वन फोर टीस्पून बेकिंग पाउडर और वन फोर टी स्पून नमक लें और काली मिर्चें और आप थोड़ा सा लहसन डाल लें और इससे भी बहुत मजे का लगेगा मैं इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ रही हूँ जैसे फिर मैं उधर चूल्हे पे रखूंगी फ्राई पैन तो फिर उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ और शेद फ्राई करना है हमने और एक टेबल स्पून के साइज आप बना रहे हैं अगर इससे बड़ा बनाना चाह रहे हैं तो आप बड़े भी बना सकते हैं पहले आपको कम नजर आ रहे थे पीसी अब मैंने दो चार और डाल लिए ताकि जल्दी जल्दी काम हो तो अब मैं आपको पलट के दिखा रही हूँ एक साइड से कलर नजर आ रहा है कि हो आ चुका है, है। माशाल्लाह से आ चुका है और आपने इतने ही ऑयल में फ्राई करना है ज्यादा ऑयल की जरूरत नहीं इसकी अब दूसरी तरफ से भी इतना ही कलर देना है और ये तैयार है बड़ी जल्दी जल्दी तैयार होने वाली ये चीज है बस फ्राई में भी इतना टाइम नहीं लगना ध्यान रखना है कि अंदर से कच्चे ना हो और फ्लेम जो, जो है ना अगर आपको तेज लगे तो कम कर देना है अगर आप फुल तेज पे करेंगे तो ये बाहर से तो आपको लगेगा फ्राई हो गया लेकिन अंदर से कच्चे होंगे तो फ्राई करते हुए आपने ध्यान रखना है जैसे कलर आता है मैं दिखाती ये दोनों तरफ से मैं आपको कलर दिखा रही हूँ ये दूसरी साइड जो पलटी थी ना ये वो वाली साइड है ये भी कलर आ चुका है निकाल लेंगे जल्दी जल्दी से और दूसरा बैच तैयार करेंगे मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ इसमें ऑयल इतना चाहिए ही नहीं ना अंदर जाता है ऑयल और ना इसे फ्राय, फ्राय करने की जरूरत है जितना डाला था वो ऑयल भी आपको नजर आ रहा वो दूसरा भी इसमें फ्राय होगा और वो भी फ्राई करके तो ऑयल फिर बच जाएगा और ये मैं रख लिया छलनी में ताकि एक्स्ट्रा जितना ऑयल गया है वो भी निकल जाए और लुक देख लें कि कितनी अच्छी मजेदार सी नजर आ रही है मज़ेदार समझे स्टार्टर के तौर पर भी खा सकते हैं केचप के साथ लें बहुत ही मजा आएगा अक्सर दिल चाहता है कि को कोई इस तरह की चीज हो फ्राई तो ये बनाएं और इंजॉय करें रोजों में भी बनाएं और बढ़िया अच्छी लगे तो लाइक देना मत खुला करें और फेसबुक पर लाइक कर दें शेयर कर दें चैनल पर नए हैं तो प्लीज मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को करें सब्सक्राइब साथ में जो मेरा जरूर प्रेस कीजिएगा उसी से ही आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलेगी ये आपको मैं तोड़ के दिखा रही हूँ अंदर से भी सॉफ्ट है और बाहर से भी सॉफ्ट है ये क्रिस्पी नहीं है अगर आप फौरन फ्राई करके खाएंगे तो आपको थोड़े बहुत ये, ये क्रिस्पी। लेकिन बहुत मजे के बहुत मजे के और केचप के साथ लें तो बहुत ही मजा आने वाला है जरूर ट्राई कीजिएगा के लिए इजाजत दें अल्लाह हाँ।